आपने इतना सा अदरक का पीस ले लेना है, इसको आपने छील लेना है और इसके बाद आपने इसको ग्रेट कर लेना है। मोटापे को कम करती है, कुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाती है, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, मौसमी तब्दीलियों की वजह से नज़ला, जुकाम, खांसी, गले दर्द पर बहुत अच्छा वर्क करती है। इसका जूस निकाल लेना है। जूस निकालने के बाद आपने इसमें 1 चम्मच भरकर काली मिर्चों का पाउडर ऐड कर देना है। काली मिर्चें हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती हैं। ये भी कुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाती है, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, खून की सफाई और रवानगी को बेहतर करती है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करती है, जिस्म से फासिद मादों को खारिज करती है। तीनों चीजों को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये हमारा एक बेहतरीन सा एंटीबायोटिक सिरप रेडी हो चुका है। अब आपको महंगे महंगे खांसी के और एंटीबायोटिक सिरप लेने की जरूरत नहीं है। सुबह शाम आपने इसका 1-1 चम्मच ले लेना है, नज़ला, जुकाम, खांसी, गला खराश और गले दर्द की सूरत में।